चले दोस्तों मेरे इस नए ब्लॉग में। तो आज मेरा मूड कर रहा है, पता है क्या, जो ये मेरा पीसी है ना, ये इस पीसी को मैं जा रहा हूँ अपग्रेड कराने। हाँ, इस पीसी को मैं अपग्रेड करा रहा हूँ। मतलब इसकी स्टोरेज, रैम वैम थोड़ी बढ़वाई जा रही है, जो मतलब गेमिंग के लिए, जो मेरा गेमिंग चैनल है उस चीज़ के लिए मैं इसको अपने लिए बढ़वा रहा हूँ। तो फिर चलते हैं, चलो स्टार्ट करते हैं। फाइनली मैंने सिस्टम खुलवा दिया। ये भाई के हाथों, भाई से साफ़ करेंगे, दिखाता हूँ आप सभी को। भाई ने फाइनली पार्ट निकालना स्टार्ट कर दिया, और ये मेन पार्ट और ग्राफिक कार्ड ये रखा हुआ हमारा, और ये लगेगा इसकी जगह पे अंदर। भाई ने ये डीप कूल का ये खोल दिया है डब्बा, ये लगेगा इसके अंदर। ये कुछ पार्ट निकाले, भाई ने ये रेडिएटर लगा दिया। अभी गाड़ी की तरह दौड़ेगा। फुल भाई हो चुका है तैयार सिस्टम। यहाँ पे ये आ भी गया, और ये भाई ने तैयार करी है। ये देखो ना अंदर का सिस्टम। अब लग रहा है जान है थोड़ी। भाई ने फाइनली कंप्लीट कर दिया है। अब ले जाके इसे घर में सॉफ्टवेयर डालूंगा मैं अपने हिसाब के। देखो तो फाइनली गाइज मैं निकल चुका हूँ अपने भाई के साथ। सिस्टम मेरा हो चुका है तैयार, और मैं आया था द जनरेशन नेक्स्ट। ये पड़ता है अपना वजीरपुर में। भाई मस्त काम करते हैं भाई ये बंदे, द जनरेशन नेक्स्ट वाले। मज़ा आता भाई जो ये काम करते हैं। अब बस घर जाके मेरे को सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने हैं अपने, जो मैं करता हूँ यूज़। फिर उसके करने के बाद ये वीडियो अपलोड करता हूँ, और आप भी मज़े। गाइस मैं घर पहुँच चुका था, और मैंने अपना पूरा पीसी सेटअप कर दिया और डाटा ट्रांसफ़र पे भी लगा दिया है। फाइनली मेरा पीसी अपग्रेड हो चुका है। ये रहा मेरा पीसी जो अपग्रेड हुआ है, यहाँ रखा हुआ है। तो अपग्रेड हो चुका है, और क्या बोलूँ मैं, क्या ही बोल सकता हूँ। अगर यही बोल सकता हूँ सिर्फ कि अगर मेरी वीडियो पे पहली बार आए हो तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर करके जाना, और बेल आइकन ज़रूर दबा देना, जिससे कि मेरे को आप और मतलब मेरी और वीडियो देख सको यार। मैं ये कहना चाहता हूँ बस। तो मिलते हैं किसी नई वीडियो में। सायोनारा, राम राम।